गुड मॉर्निंग मित्रों मैं आशा करता हूँ आप सभी जो है स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। और गाइस आज है जुलाई 6। और गाइस जो है सूरज निकल रहा है गाइस, अभी सुबह हो रही है। और अभी गाइस लगभग आपको मैं बता दूँ 6:32 हो रहे हैं। और अभी मुझे मैं फ्रेश हो चुका हूँ, केवल मुझे स्नान करना है क्योंकि मेरा कज़न जो है अभी स्नान कर रहा है। तो जब वो स्नान कर लेगा उसके बाद मेरे पिताजी स्नान करेंगे, उसके बाद ही मैं स्नान कर पाऊँगा क्योंकि मेरे पिताजी को जॉब भी करना है। गाइस जो है आज धूप अच्छी खासी जो है धूप निकली हुई है और बारिश आज होने की संभावना कम है गाइस, क्योंकि बादल जो है आज दिख ज़्यादा नहीं रहे हैं क्योंकि हल्की फुल्की क्लाउडी है, जो है उतना तो रहता ही है गाइस। और गाइस कल शाम को जो है 5 जुलाई को बारिश शाम को हुई थी हल्की फुल्की, लेकिन आज जो है बारिश होने की संभावना कम है। और ना ही हो तो अच्छा है क्योंकि जो बच्चे स्कूल जाएंगे उनके लिए बहुत ही दिक्कत वाला जो है माहौल होगा कि स्कूल बारिश में जा नहीं पाएंगे, तो पढ़ाई का जो है नुकसान हो जाएगा। गाइस आज का जो प्लान है, मेरा कज़न जो है वो अपना जो नीट का मोमेंटम का जो कोचिंग कर रहा है नीट के लिए, वो वहाँ पर अभी तो जाएगा। और उसके बाद जो है उसके चाचा जी आएंगे, तो आज आज उसके लिए जो है स्मार्टफोन बाय होगा, परचेज़ करेंगे हम लोग स्मार्टफोन उसके लिए अंडर 10,000 रुपीज़। तो उसके चाचा जी आएंगे, उनके साथ उनके चाचा जो है मोबाइल शॉप चलाते हैं तो उन्हें ज़्यादा आइडिया है। तो उसके लिए कौन सा स्मार्टफोन अंदर 10,000 रुपीज़ में जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, तो वे जानते हैं। तो वे साथ में रहेंगे और मैं भी साथ में हो सकता है जाऊँ गाइस जो है मेरे कज़न के पास जो है छोटा वाला कीपैड वाला फ़ोन है, तो उससे उसका नीट का काम जो है नहीं हो पा रहा है। व्हाट्सएप ग्रुप जो है वहाँ पर बना हुआ है, उसमें जुड़ नहीं पा रहा है। तो उसके लिए आवश्यक है कि उसके पास एक स्मार्टफोन हो जिससे वह अपनी पढ़ाई भी कर सके। अभी गाइस मैं जा रहा हूँ एफिडेविट बनवाने के लिए जो है कचहरी में। तो मुझे ज़रूरत है जो है नौकरी बनवाना है, तो मुझे उसकी ज़रूरत है। तो अभी मैं कचहरी जा रहा हूँ गाइस। मैंने जो है गाइस मैं जो है नौकरी बनवा लिया है। गुड इवनिंग गाइस जो है इवनिंग हो चुकी है और जो है मैं नौकरी बनवाने के लिए गया था तो बन चुका है। और आज जो प्लान हमने बनाया था मेरे कज़न और मैंने कि आज मोबाइल परचेज होगा, तो नहीं हुआ क्योंकि उसके अंकल जी जो हैं वो आज नहीं आ पाए क्योंकि वो बिजी थे, तो आज नहीं आ पाए। तो आज का जो प्लान है तुम्हारे ऊपर शिफ्ट हो चुका है। हो सकता है भी यदि तुम्हारे आते हैं तो जो है मोबाइल परचेज किया जाएगा। गाइस जो है यहाँ की जो गोरखपुर की लाइट है आज बहुत देर से गई हुई थी, जो है अब शाम को वापस आई है। और शाम तक बहुत ही गर्मी थी गाइस, तो बाहर ही जो है सभी लोग यहाँ पर टहल और घूम रहे थे जब तक लाइट नहीं आई। बाहर बहुत सारे मच्छर हैं, तो मैं अब रूम के अंदर जा रहा हूँ। मैं अभी जा रहा हूँ जो है कफ सिरप लेने के लिए, और क्योंकि मुझे जो है कफ आ रहा है, रुक रुक कर खांसी आ रही, तो हो सकता है आगे बढ़ जाए खांसी, इसलिए जल्द से जल्द जो है दवा मैं ले लूँ। और जितनी जल्दी ठीक हो जाए खांसी उतना अच्छा है। यदि खांसी को छोड़ दिया जाए बिना दवा या सिरप के तो बढ़ती चली जाती है जो है कफ। मैं जो है यहाँ नियर मेडिकल स्टोर है तो वहाँ पर ही मैं जा रहा हूँ। कफ सिरप मिल चुका है और 115 रुपये जो है इसका प्राइस पड़ा है गाइस जो है मेरी खांसी के लिए जो मैंने दवा ले लिया है सिरप, और
यदि सिरप ने यदि काम किया ठीक से तो हो सकता है ठीक हो जाएगी खांसी। बहुत हल्की फुल्की है, नॉर्मल सी जो है। और हो सकता है कि बारिश में कुछ देर रहने के कारण यह जो है कफ हो गया हो, तो जितना जल्दी इसका इलाज कर लिया जाए उतना ही ठीक है गाइस। क्योंकि कोई भी जो है रोग हो तो उसके लिए जल्द से जल्द इलाज करवा लेना चाहिए गाइस। नहीं तो जो है धीरे धीरे वह रोग इलाज ना करने पर फैल जाता है गाइस। यदि मैं अपने जो है रूम में घर पर जो है ज़्यादा खांसूँगा तो हो सकता है दूसरों को फैल सके। तो कोशिश करूँगा कि मैं रुमाल लेकर कफ यदि खांसी आए तो उस पर खांसूँ, रुमाल लगा लूँ खांसते समय गाइस, ताकि जो लोगों को ना फैले। यह जो है रोड लैंप्स नहीं जल रहे हैं इसलिए आपको डार्क दिख रहा होगा। जो है मेरे कहते ही गाइस जो है कुछ क्षण में जो है रोड लैंप जल चुके हैं गाइस। अभी मैं जो है जहाँ मैं रहता हूँ रूम पर मैं आ चुका हूँ। तो गाइस मैं घर पर आ चुका हूँ और कुछ जो है फ्लाइज उड़ रही हैं, कीड़े मकोड़े वाली फ्लाइज गाइस। लाइट के सामने जो लाइट के पास है वहाँ पर फ्लाइज उड़ रही हैं। तो गाइस मैं जो है अब ब्लॉग बंद कर रहा हूँ गाइस। मैं इसको कल सुबह तक अपलोड कर दूँगा। हो सकता है आज ही अपलोड हो जाए या फिर कल सुबह, समय जैसा जो है जैसा समय मिले मुझे वैसे ही अपलोड कर दूँगा गाइस। मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक शेयर एंड कमेंट भी कमेंट करिए जो आपको मुझे सलाह देनी हो या जिससे मैं ब्लॉग को अपना बेहतर कर सकूं, वैसे सलाह दे सकते हैं आप कमेंट में। और वीडियो देखने गाइस मेरा चेहरा आपको दिख नहीं रहा होगा इसके लिए सॉरी। वीडियो देखने के लिए गाइस जो है आपको मैं थैंक यू कहना चाहता हूं। एंड गाइस गुड नाइट।